मैं आशा पार्टी की महिला प्रदेश महामंत्री हूं। आगामी कार्यक्रम जो दिनांक 30/1/2025 को सुगौली में होना तय किया गया है, उसको सफल बनाने के लिए पार्टी के सभी लोग एकजुट होकर उसके लिए कार्य कर रहे हैं। पार्टी का जिलाध्यक्ष मनीष कुमार पांडे आगामी 30 तारीख को होने वाले हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री आरसीपी बाबू के कार्यक्रम के तैयारी के लिए हम लोग मीटिंग रखे हैं, जिसमें हम सभी पार्टी के पदाधिकारीगण का बैठक हुआ है और इस पार्टी को भव्य रूप से सफल बनाने के लिए हम लोग बैठक किए हैं। पार्टी का जिलाध्यक्ष मनीष कुमार पांडे आगामी 30 तारीख को होने वाले हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री आरसीपी बाबू के कार्यक्रम के तैयारी के लिए हम लोग मीटिंग रखे हैं, जिसमें हम सभी पार्टी के पदाधिकारीगण का बैठक हुआ है और इस पार्टी को भव्य रूप से सफल बनाने के लिए हम लोग बैठक किए हैं।